उड़ीसा भुवनेश्वर के रश्मि पटनायक कहते हैं, स्वामी जी कफ बना रहता है लगातार, कफ को नियंत्रित करने के लिए कोई यौगिक सूत्र बताइए। तो रश्मि जी, आप कफ को नियंत्रित करना चाहते हैं तो सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि आप भोजन को अच्छे से चबाना सीखिए, क्योंकि सबसे पहले गलती हम अधिकांश भारतीय लोग यही करते हैं, भोजन ठीक से चबाते नहीं हैं। तो आप भोजन ठीक से चबाइए, ठीक है। और दूसरा, पानी कम से कम भोजन करते हुए बीच में या पहले बिल्कुल ना पिए, आधे घंटे बाद पिए। आधे घंटे पहले या आधे घंटे बाद, बीच में ना पिए पानी। और भोजन अच्छा मतलब रस बना के आप शरीर में उतारिए, ठीक है। दूसरा, कफ का एक बहुत बड़ा कारण होता है कि हमारी नींद टूट टूट के आती है, गहरी नींद नहीं आती। वो गहरी नींद क्यों नहीं आती? क्योंकि हमारी विचार शक्ति बहुत प्रबल रहती है। तो विचार को शून्य करने के लिए भी आपको भोजन को चबाना सीखना होगा। तो 32 की बजाय अगर आप आहार के हर ग्रास को 64 बार चबाएंगे तो आपकी यात्रा बहुत आसान हो जाएगी। अब मैं आपको कफ को नियंत्रित करने की बिल्कुल सिंपल टिप्स देता हूँ। इस तरीके से आप प्रश्वास फेंकना सीखें। गहरी लंबी श्वास ले लें, कोशिश करें कि 5-10 बार इसी तरीके से आप गहरी लंबी श्वास लें। तो आपको ऐसी खर्राटे की आवाज़ें आएंगी, मतलब निद्रा में आपको खर्राटा भी लगता होगा, ऑक्सीजन की पूर्ति बाधित भी होती होगी क्योंकि कफ जमा रहता है ना। तो अगर नासिका की नाड़ियों से कफ साफ नहीं होगा तो जाहिर है वो फिल्टर करके इतनी शुद्धता से ऑक्सीजन अंदर नहीं पहुंचा सकेगा। तो हमें नासिका के दोनों पुट साफ करना होंगे, ये बहुत ज़रूरी है। दोनों पुट, एक पुट नहीं। तो पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले फोर्सफुली एक्सेल करेंगे, ठीक है। एक आप कपड़ा साथ रख सकते हैं और ऐसे नासिका बार बार साफ करते रहना है। पहले 10 बार, इसको साफ करना है। देखो, मैं तो बुढ़ा आदमी हूँ, मेरी नासिका में से तो बहुत गंदगी निकलती है। अगर आप युवान हैं तो हो सकता है आपकी नासिका में से सेंट परफ्यूम निकलते हो। मुझे नहीं पता, मुझे तो जहाँ तक समझ में आया ये मलमूत्र की पिटारी है और इसमें मन बुद्धि चित्त अहंकार रूपी सैनिक हैं जो आत्मा का अभेद्य कवच बन के खड़े हैं। अगर उनसे हमारी मुलाकात हो जाए तो वो आत्मा से मिला देते हैं, ऐसा मुझे लगता है। सबकी अपनी अपनी यात्रा है, ठीक है। तो हमने पहले 10 बार किए। अगर हमारा बॉडी सपोर्ट कर रहा है तो अब हम उसको रिपीट 20 बार करेंगे। आप देख रहे हैं, आप नासिका से कचरा कम हो गया और फिर शांत रस हो जाएंगे। तो आपको श्वास लेने की गति और हृदय की गति दोनों अलग अलग सुनाई देने लग जाएगी और दिमाग के अंदर जो क्रैम्प्स चल रहे हैं उसकी एक लहर बनेगी। तो समझ जाना कि अभी आपकी क्षमता यहीं तक है। अगर आपकी बॉडी सपोर्ट करती कि ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई तो 30 टाइम। इस तरीके से आपको
अपनी क्षमता को बढ़ाते जाना है। देखिए, मैं टेक्निक बता सकता हूं, यात्रा तो आपको ही करना होगी। ये मेरे गले में इस समय विकार आ गया ना, गला सूख गया। अब मैंने उज्जाई प्राणायाम किया, तो उज्जाई प्राणायाम से कंठ में जो विकार आया था, जो बैक्टीरिया आया था, वो साफ होगा। कौन सी क्रिया कब करना है, कब नहीं करना है, ये बहुत बड़ा साइंस है। ऐसे समझिए जैसे घनघोर बारिश हो रही है और हमारा पात्र उल्टा पड़ा है, एक बूंद भी नहीं मिलेगी। लेकिन हमने अगर अपना पात्र सीधा कर दिया तो प्रकृति तो कितनी विराट है, कितनी विराट है, बूंद बूंद से सागर को भर देती है। समझ रहे हैं ना रश्मि जी मेरी बात आप? तो आप इस तरीके से इसको अपने जीवन में रेगुलर शामिल करें। हो सकता है 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन आपको लगे, लेकिन चमत्कारिक परिणाम आपको मिलेगा। लिख लीजिए आप। अभी भी मेरा कंठ उज्जाई प्राणायाम के बाद भी अटक रहा है, तब मैं सितकारी करूंगा। अब ये शीतल कर देगी कंठ को और कंठ को गीला भी कर देगी। कोई भी चीज आती है ना तो उसका परिणाम धीरे धीरे मिलता है, एकदम चमत्कारिक रूप से आप कुछ नहीं कर सकते। बीज को पेड़ बनने में वक्त लगता है, ये मैं अभिनय नहीं कर रहा हूं। जो शरीर में घटित हो रहा है वो सब आपको पूरी प्रामाणिकता के साथ बता रहा हूं। जो मैं अपने शरीर पे प्रयोग करता हूं, फिर जो महसूस करता हूं वो मैं शेयर करता हूं। ठीक है। शिवानंद जी कहते हैं कि भाई स्वामी जी आप जो है अपना मोबाइल नंबर यानी व्हाट्सएप नंबर लगातार डिस्प्ले करिए। शिवानंद जी कहते हैं। तो शिवानंद जी मैं आपकी बात का समर्थन करता हूं और आज से अभी से अब जो भी एपिसोड आएंगे उसके बाद सब में मेरा व्हाट्सएप नंबर रहेगा। लेकिन साथ ही मैं सभी मेरे भाई बहनों से हाथ जोड़ के प्रार्थना करता हूं, इस नंबर पे कॉल ना करें प्लीज़, सिर्फ व्हाट्सएप मैसेज भेजें, और वो भी सिर्फ मुझसे परिचय बढ़ाने के लिए नहीं। ठीक है। आपकी कोई प्रॉब्लम है शारीरिक मानसिक, वो लिखें ताकि मैं उस पर रिसर्च करके अध्ययन करके अपने शरीर पे प्रयोग करके फिर आप तक वो ज्ञान साझा कर सकूं। मेरा उद्देश्य है आपको स्वस्थ बनाना। ठीक है। तो मेरा ये चैनल है, यूट्यूब चैनल योगा दर्शन केंद्र, आप ये सब्सक्राइब करिए और अपनी समस्याओं को लिखिए ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपने इस जीवन में लाभ पहुंचा सकूं। ये मेरी पवित्र भावना है। ठीक है। रश्मि जी आपकी, शिवानंद जी आपकी मंगल की कामना करता हूं।